क्या आप लोगों को पता है साउंड किस चीज से बनती है? यह हवा में अणुओं का कंपन है जो एक दबाव तरंग बनाता है। साउंड के कई रूप होते हैं, लेकिन हम गैस के माध्यम से चलने वाली उसकी दबाव तरंगों से सबसे अधिक परिचित हैं। हीलियम जैसी हल्की गैसों के माध्यम से साउंड तेजी से फैलती है, जिससे हमारी आवाज ऊंची हो जाती है। जब हवा ठंडी होती है या सल्फर हेक्साफ्लोराइड जैसी भारी गैसों से बनी होती है तो साउंड अधिक धीमी गति से चलती है, लेकिन इसमें उससे भी अधिक कुछ है। साउंड को किसी भी प्रकार के भौतिक माध्यम से प्रसारित किया जा सकता है। मान लीजिए, यदि आप स्विमिंग पूल में हैं, तो आप तभी भी पानी के माध्यम से प्रसारित होने वाली साउंड सुन सकते हैं। और भूकंप भी मूलतः ठोस पृथ्वी के माध्यम से प्रसारित होने वाली ध्वनि तरंगे हैं। और आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो